कॉलेज जा रही हूँ। अरे बेटा अपना एयरपोर्ट तो लेती जा। तभी लड़की घर से बाहर जाते ही अपने बॉयफ्रेंड को कॉल करने लगती है। इतने में इसका बाप एयरपोर्ट्स को कान में पहन उन्हें चेक करने लगता है। तब लड़की बॉयफ्रेंड को कॉल करके बोलती है, मैं ना घर से निकल गई हूँ पापा को बेवकूफ बनाकर कॉलेज के लिए, बताओ क्या करना है। यहाँ इसका बाप इनकी बातें सुन लेता है। तब बॉयफ्रेंड इसे पास वाले होटल पर आने को बोलता है। इसका बाप इनकी बातें सुन हैरान रह जाता है। तब लड़की बोलती, ठीक है मैं होटल में मिलती हूँ। इसका बाप इनका पीछा करते हुए होटल के कमरे के बाहर पहुंच जाता है और बोलता है, पहले उसे फोन करके पूछता हूँ कहाँ पर है। तब लड़की बोलती है, कौन इस वक्त डिस्टर्ब कर रहा है। फिर ये बोलती है, पापा मैं कॉलेज में पढ़ाई कर रही हूँ, कॉल करके डिस्टर्ब मत करो, और झट से फोन काट देती है। तब इसका बाप अंदर आकर बोलता है, वाह बेटी वाह, बहुत अच्छी पढ़ाई कर रही हो। फिर इसने जो किया देखने से पहले, बेटा नाचने वाली वीडियो में तो भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो, इस वीडियो में नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे प्रभु श्री राम का नाम जरूर लिख देना। तब बाप बोलता है, अब से तेरा कॉलेज आना जाना बंद, अब तेरी शादी होगी और तू ससुराल जाएगी।